दोस्तों नमस्कार। मैं आपको एक जानकारी बता दूं। मैं आज दिल्ली यात्रा पे हूं, अब तो थोड़ा गजरोला के पास यहाँ पे कुछ देर के लिए रुके हुए हैं। तो यहाँ पे ट्रेन आधा घंटा पहले आ चुकी है और इसलिए यहाँ पे ट्रेन के आधा घंटा आने की वजह से यहाँ पे आधा घंटा और एक्स्ट्रा वेट करना पड़ेगा यहाँ पे, तब जाके ट्रेन चलेगी। तो इसलिए मैं थोड़ा सा बाहर निकल के बाद जो है ये ट्रेन का जो है देख रहा हूँ कि क्या क्या गजरोलों में कैसे चल रहा है, क्या चल रहा है। तो बाहर का वातावरण भी ज़रा मैं एसी में था तो वहाँ पर ठंडा ज़्यादा था, तो इसलिए मैं बाहर आके देखी तो थोड़ा